Hello everyone, welcome to AimAt Shiksha. In today's video, we are going to cover chapter 2 of history of class 8. So first topic we are going to cover in this video is East India Company's war with Marathas. So how East India Company had to fight a war with Marathas, we are going to understand this first of all. So from 18th century, it was very clear in East India Company's mind that they are going to crush Marathas' power because it was a kind of threat to them. So they fought a series of battle with Marathas, and when Marathas lost third battle of Panipat in 1761, the Marathas' dream of ruling Delhi was completely crushed by East India Company. And we will understand ki how they were ruled after that. After 1761, the Marathas were divided into the states of different sardars, like unko alag alag different states mein divide kar diya gaya tha, and un states ke chief hote the. And those chiefs were from different dynasties like Sindhia dynasty, Holkar dynasty or Bhosle dynasties. These all chiefs of the Marathas come together at the court of Peshwa, which was in the base head, was in the Pune, and the Peshwa's court was in Pune. So Peshwa was the head of all the chiefs states under the Marathas, and Peshwa was the person who was taking the main decisions of administrations of Marathas. So Mahadji Sindhya and Nana Fandis were the two famous Maratha soldiers of 18th century. So now we will see how the series of war happened during that time. So the first war ended with the Treaty of Salbai, in which East India Company or Maratha ke beech mein jo first war hui, there was no clear victory of any party. So the war ended with the Treaty of Salbai. The second Anglo-Maratha war happened during 1803 to 1805. And it was fought on the different areas, like on ek single area mein nahi hua tha. So the British gained control over Odisha and some part over the territories of Yamuna River, like Agra and Delhi mein East India Company ne apna control establish kar liya tha. In the third Anglo-Maratha war jo hui thi, East India Company was successful in crushing the Maratha power, and after that Peshwa was removed and East India Company completely took the control over that area. So this is how the East India Company expanded their control over India, and they crushed Mysore and Marathas' power. So finally they give a concept of paramountcy. We will see. So now we will see how East India Company claimed to paramountcy. With the East India Company, ab jo hai wo completely spread hone lag gayi. Ab wo sab cheeze kaise hui? East India Company pursued a new policy of paramountcy under the governor Lord Hastings. Ab Lord Hastings ke under jo hai, East India Company ne ek apni new policy banai. And is policy ke under kya tha? Under this policy of paramountcy, company claimed that its authority was paramount or supreme, hence its power was greater than any Indian state. Ab East India Company ye claim kar rahi thi ki East India Company se badi koi taakat India mein nahi hai, aur wo bilkul supreme power hai India ki. So they can protect Indian states and take them under their control by hook or by crook. Means ab East India Company ko lag raha tha ki wo yahan pe supreme power hai. Ab East India Company yahan par logo ko control karna chahti thi, sari powers ko jitne bhi yahan pe nawab ho gaye, peshwa ho gaye, jo bhi log yahan pe rule kar rahe hai, sabko hata ke ab East India Company apna yahan pe pura control establish karne mein interested hai, chahe wo उसको जोर जबरदस्ती से वॉर्स करके हासिल करना पड़े, जैसे हम अभी तक पढ़ते आ रहे हैं इस चैप्टर में. सो वो अब अपने आप को बेसिकली यहाँ पे सुप्रीम पावर मानती थी कि अब उससे बड़ी कोई पावर इंडिया में है ही नहीं.
As we will see here that the new policy of Paramount Desi was made by Lord Hastings. So what were the challenges that East India Company had to face because of this concept, this policy of Paramount Desi? So hua kya ki jab ye policy release hui, so Kittur means Karnataka mein ek jagah hai Kittur, wahan pe Rani Chennamma, she was the first one who started to go against this policy and उन्होंने anti-British resistance movement start कर दिया. So this is the important term कि रानी चेन्नम्मा ने कित्तूर में एक anti-British resistance जो है movement start कर दिया. And she was arrested in 1824 and she died in 1829. But जब उन्होंने एक वो मूवमेंट स्टार्ट कर दिया तो अब वो उनकी डेथ के साथ ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि अब वो कंटिन्यू होता रहा. अब क्या हुआ, आफ्टर हर डेथ एक अ पुअर चौकीदार ऑफ संगोली इन कित्तूर कैरिड ऑन द रेजिस्टेंस. मतलब एक वहाँ पे बहुत ही पुअर जो चौकीदार था, संगोली एक एरिया है कित्तूर में ही, वहाँ पे उन्होंने इस रेजिस्टेंस को, इस विरोध को कंटिन्यू किया एंड उन्होंने बहुत सारे ब्रिटिश कैंप्स को डिस्ट्रॉय किया, बहुत सारे रिकॉर्ड्स को उन्होंने ख़त्म किया विद द हेल्प ऑफ लोकल सपोर्ट. आसपास के लोगों ने भी बहुत हेल्प की, क्योंकि एक पर्सन के लिए तो बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है ये सब करना. He was also caught, that चौकीदार was also caught by the Britishers and उनको उन्होंने फांसी पर चढ़ा दिया. ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा उस चौकीदार को, उसको फांसी पर चढ़ा दिया गया 1830 में. ड्यूरिंग लेट 1830s ईस्ट इंडिया कंपनी को अब क्या होने लगा कि वो रशिया की पावर्स को लेके अब वो वरिड होने लगे कि अब रशिया जो है, उन्होंने इमेजिन किया कि वो रशिया जो है वो धीरे धीरे करके कहीं इंडिया की तरफ ना बढ़े. और फिर क्या हुआ, अब इस फियर की वजह से कि रशिया जो है वो कहीं नॉर्थ वेस्ट पे अटैक ना कर दे या ईस्ट इंडिया कंपनी को उससे कोई ख़तरा ना हो, तो उन्होंने एक वॉर स्टार्ट कर दी अगेंस्ट अफगानिस्तान. जो वॉर चली 1838 से लेके 42 तक, ठीक है. एंड सिंध वॉज टेकन ओवर इन 1843. सिंध एक जगह का नाम है, उस पर ईस्ट इंडिया कंपनी ने कब्जा कर लिया 1843 में. नाउ इट वॉज पंजाब, ठीक है, इन टर्न. अब क्या था कि सिंध पे जब कब्जा कर लिया था ईस्ट इंडिया कंपनी ने, तो उसके बाद अब पंजाब की बारी थी, ठीक है, कि अब पंजाब जो है उस पर ये ईस्ट इंडिया कंपनी जो है अपना अटैक करना जा रही थी. और वहाँ पे महाराजा रणजीत सिंह जो थे, उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट एक बैटल लड़ी, उन्होंने इनका जो है विरोध किया, ठीक है. एंड जब महाराजा रणजीत सिंह की डेथ के बाद 1839 में से लेके जो है अब पंजाब पे ईस्ट इंडिया कंपनी का पूरा कंट्रोल आते आते 1849 तक का टाइम निकल गया. और 1849 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने पंजाब पे भी जो है अपना कब्जा हासिल कर लिया. सो नाउ वी विल सी द कॉन्सेप्ट ऑफ डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, ठीक है. सो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स का क्या कॉन्सेप्ट था, वी विल लुक इन टू दैट. सो एज वी विल सी, फाइनल एडमिनिस्ट्रेशन अकर्ड अंडर द लॉर्ड डलहौजी. लॉर्ड डलहौजी इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट नेम इन द ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में जब भी हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं. He was the Governor General in 1848 to 1856 में वो ईस्ट इंडिया कंपनी का गवर्नर जनरल था. और उसने एक पॉलिसी बनाई, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स. लैप्स मीन्स कि कोई चीज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई, लैप्स हो गई और वो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर जाके मिल गई. सो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स था क्या, इट स्टेटेड दैट इफ एन इंडियन रूलर डाइड विदाउट अ मेल हायर, His kingdom would lapse, means it would become the part of East India Company. तो doctrine of lapse का मीनिंग था कि अगर कोई जो है king किसी भी राज्य का, किसी भी state का, वो बिना एक male hire के, means अगर उसका बेटा नहीं है उसके बाद राजा बनने के लिए, तो और या उसका कोई छोटा भाई नहीं है, तो उस कंडीशन में जो है उसका किंगडम ईस्ट इंडिया कंपनी के अंडर चला जाएगा ऑटोमेटिकली. तो इस वजह से क्या होने लग गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये अपने फ़ायदे के लिए ये पॉलिसी बनाई. और बहुत सारी स्टेट्स को इस वजह से प्रॉब्लम्स झेलनी पड़ी, लाइक उदयपुर,
नागपुर, झांसी, झांसी का आप लोगों ने बहुत सुना होगा कि जो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी उन्होंने इस डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के लिए बहुत ज़्यादा विरोध किया। क्यों? क्योंकि इस कंडीशन में क्या होता था कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जहाँ पे बना दिया इन्होंने, तो ईस्ट इंडिया कंपनी का ये ट्रिक रहती थी कि जिस राजा के अभी कोई बेटा नहीं है तो वो उस राजा को या तो मरवाने के लिए कुछ ना कुछ कॉन्स्पिरेसी करते थे, ठीक है, सो दैट कि उनका राज्य पूरा का पूरा ईस्ट इंडिया कंपनी को मिल जाए, और साथ ही साथ या फिर वो उसके अगर राजा के मरने के बाद उसके बेटे को मारने की कोशिश करते थे ताकि ईस्ट इंडिया कंपनी उनके राज्य पे पूरा कंट्रोल कर सके। तो इस वजह से बहुत सारे इनको जो है विरोध भी झेलने पड़े ईस्ट इंडिया कंपनी को इस वजह से। तो 1856 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अवध पे भी ये थ्योरी अप्लाई की, एंड वहाँ पे भी इसने जो है अवध पे क्या किया कि देवर ऑब्लिक्ड बाय द ड्यूटी टू टेक ओवर द अवध एंड मेक द पीपल फ्री फ्रॉम द मिस गवर्नमेंट ऑफ नवाब। अवध में क्या किया कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने नवाब पे, अगर मतलब डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स से वो किसी तरह से स्टेट्स को हासिल कर लेते थे अपने अंदर, और जहाँ पे अवध में ऐसा कोई कंडीशन नहीं बन रही थी, तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि लोगों को नवाब्स के मिसबिहेवियर झेलने पड़ रहे हैं, तो इस वजह से उन्होंने वहाँ पे जाके एक अपने ड्यूटी का बहाना बना के वहाँ पे भी कब्जा कर लिया। सो बेसिकली ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो बहुत आगे बढ़ी जा रही थी अपने लिमिट से। नाउ सेटिंग अप द न्यू एडमिनिस्ट्रेशन, अब एडमिनिस्ट्रेशन में क्या क्या चेंजेस आए ईस्ट इंडिया कंपनी के। वॉरेन हास्टिंग, जो अभी मैंने आपको यहाँ पे फोटो दिखाई, फोटो थी यहाँ पे स्क्रीन पे, उसमें वो वॉरेन हास्टिंग की थी, ठीक है, ही वॉज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पर्सन हु प्लेड सिग्निफिकेंट रोल इन द एक्सपेंशन ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनीज पावर। उनके टाइम पे क्या हुआ, जब ही वैन ही वॉज रूलिंग, तो उन्होंने बहुत ही जो मेन एरियाज हैं इंडिया के, कि मद्रास, बॉम्बे और बंगाल, जो तीनों साइड से जहाँ पे पोर्ट्स कवर होते हैं वहाँ पे उन सब चीज़ों को अपने अंडर ले लिया, ठीक है, वहाँ पे अपना पूरा पावर इस्टेब्लिश कर ली, एंड ब्रिटिश टेरिटरीज़ को डिवाइड कर दिया प्रेजिडेंसीज़ में, ठीक है, और वो प्रेजिडेंसीज़ जो थी वो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स थी, और दीज थ्री प्रेजिडेंसीज़ वर बंगाल, मद्रास एंड बॉम्बे, ठीक है, एंड ईच ऑफ देम वॉज रूल्ड बाय गवर्नर, ठीक है, तो हर एक के ऊपर जो हेड होता था उसको हम गवर्नर बोलते थे, एंड सुप्रीम हेड जो इन सब का हेड था, जितने भी गवर्नर्स थे उनके ऊपर जो एक पोस्ट होगी वो गवर्नर जनरल की पोस्ट थी और वो उन सब का हेड था। सो वॉरेन हास्टिंग्स वॉज द फर्स्ट गवर्नर जनरल जिसने जो है बॉम्बे, मद्रास और बंगाल के ऊपर गवर्नर्स को कंट्रोल किया। सो फ्रॉम 1772 जो है एक न्यू जस्टिस का सिस्टम इस्टेब्लिश किया गया, एंड अकॉर्डिंग टू विच ईच डिस्ट्रिक्ट हैव टू कोर्ट्स, ठीक है, हर डिस्ट्रिक्ट के टू कोर्ट्स होते थे, एक तो था क्रिमिनल कोर्ट जिसको हम फौजदारी अदालत भी बोलते थे, और दूसरा था सिविल कोर्ट जिसको दीवानी अदालत बोलते थे, ठीक है। तो क्रिमिनल कोर्ट्स में क्या होता था कि दीज कोर्ट्स वर हेल्ड बाय काजी और मुफ्ती बट अंडर द सुपरविजन ऑफ कलेक्टर्स, ठीक है, सो वहाँ पे जो फैसले करते थे, जो भी डिसीजंस होते थे वो होते थे काजी और मुफ्ती के हाथ में, किसमें, क्रिमिनल कोर्ट्स में। सिविल कोर्ट्स में क्या होता था, मौलवीज और हिंदू पंडित्स जो थे वो जो है डिसीजंस लेने में हेल्प करते थे, बट वहाँ पे अब प्रॉब्लम क्या अराइज हुई कि अलग अलग जो पंडित्स थे, अलग अलग ब्राह्मण्स थे, वो अलग अलग लॉज बना देते थे बिकॉज ऑफ डिफरेंट स्कूल्स ऑफ धर्मशास्त्र, क्योंकि सबके पॉइंट ऑफ व्यूज अलग थे, उन्होंने सबने अलग अलग को अलग अलग तरीके से शास्त्रों को समझा था। अब इन 1775 दीज पंडित्स वर आस्क्ड टू कंपाइल अ डाइजेस्ट ऑफ हिंदू लॉज। अब 1775 में इन सारे पंडित्स को जो है बोला गया कि आप जो है एक कॉमन रूल बनाइए कि जिसके अकॉर्डिंगली हम कोई भी डिसीजन ले सके। आज हम देखते हैं कि कोई आप डिसीजन किसी चीज़ को सही बता रहे हैं और कोई और पंडित ब्राह्मण जो है वो उस डिसीजन को गलत बताते हैं, तो वी कैन नॉट टेक फाइन डिसीजन इन दैट।
तो 1775 में 11 पंडित को बिठाया गया और उन 11 पंडित ने 11 पंडित ने जो है इन सब का एक निष्कर्ष एक कंक्लूजन निकाला एंड एन बी हॉल जो थे उन्होंने इस कंक्लूजन को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया सो दैट कि ईस्ट इंडिया कंपनी के कोर्ट्स में इसकी हेल्प से डिसीजन लिए जा सके और 1778 में अ कोड ऑफ मुस्लिम लॉज वर ऑल्सो कंपाइल्ड फॉर द बेनिफिट्स ऑफ यूरोपियन जजेस. अंडर रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 अ न्यू सुप्रीम कोर्ट वॉज ऑल्सो इस्टेब्लिश. 1773 में जो है एक सुप्रीम कोर्ट जो है उसको इस्टेब्लिश किया गया जैसे कि अभी हम देखते हैं इंडिया में कि जो है स्टेट पे जो स्टेट्स के कोर्ट्स होते हैं फिर हाई कोर्ट होता है देन सुप्रीम कोर्ट होता है ऐसे इन्होंने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स और सिविल कोर्ट्स के ऊपर जो है एक सुप्रीम कोर्ट भी बनाया और वहाँ पे अपील की जा सकती थी. एंड अब इस टाइम पे इस पॉइंट पे क्या था कलेक्टर्स का रोल वो बहुत इम्पॉर्टेंट था क्योंकि कलेक्टर्स ऐसे पर्सन थे इन एडमिनिस्ट्रेशन में जो कि ही वॉज मेड टू कलेक्ट द टैक्सेस रिवेन्यू और लॉ एंड ऑर्डर की कंडीशंस को वो मेंटेन करके रखते थे एरिया में और ये ऑब्वियसली कलेक्टर्स जो थे वो ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा ही अपॉइंट किए जाते थे. ठीक है और वो हेल्प लेते थे जजेस की पुलिस ऑफिसर्स की एंड दरोगास की टू मेंटेन द लॉ एंड ऑर्डर इन देयर एरियाज. सो नाउ वी विल सी लर्न अबाउट द कंपनीज आर्मी. सो इन दिस पार्ट वी विल कंपेयर द आर्मी दैट वाज कंपोज्ड बाय मुगल एम्पायर एंड द आर्मी दैट वाज कंपोज्ड एंड हैंडल्ड बाय ईस्ट इंडिया कंपनी. सो लेट अस स्टार्ट विद दैट. सो मुगल आर्मी वाज कंपोज्ड ऑफ कैवलरी सवार होते थे उनके पास विच हैज द हॉर्समैन. ठीक है उनके पास हॉर्समैन होते थे एंड इन्फेंट्री मीन्स पैदल सोल्जर्स. ठीक है सो दे मुगल आर्मी वॉज कंपोज्ड ऑफ मेनली टू टाइप ऑफ पीपल लाइक जो जिनके पास हॉर्सेज होंगे एंड दूसरे जो पैदल सोल्जर्स होंगे. दीज आर्मी पर्सन्स वर ट्रेंड इन द आर्करी दैट इज तीरंदाजी उनको तीर चलाने सिखाए जाते थे एंड द यूजेज ऑफ स्वॉर्ड्स. ठीक है कैवेलरी डोमिनेटेड द आर्मी जो हॉर्सेस पे होते थे वो बाकी की आर्मी को डोमिनेट करते थे इन द रूरल एरियाज एंड दे हैड द लार्ज नंबर ऑफ आर्म्ड पीजेंट एंड लोकल जमींदार के पास जो होते थे पैदल सोल्जर्स सप्लाई किए जाते थे टू मेंटेन द लॉ एंड ऑर्डर इन दैट इन देयर एरियाज. सो द चेंजेस इन द आर्मी दैट अकर्ड इन द 18th सेंचुरी इन द मुगल आर्मी When the trainings to become professional soldiers were given. अब 18th सेंचुरी में क्या होने लगा मुगल एम्पायर के जो आर्मी थी उनको फील होने लगा कि they need to improve their techniques. So उन्होंने अब अपने आर्मी persons को trainings देनी start की to become the professional soldiers. And East India Company also adopted this same method when it come to the power. But their army was called the Sepoy Army. The warfare technology that changed from 1820 to cavalry requirement of the company army declined. जब 1820s में अब वार की टेक्नोलॉजीज चेंज होने लग गई तो अब कैवलरी आर्मीज की जो रिक्वायरमेंट थी वो धीरे धीरे करके कम होने लग गई थी. ब्रिटिश एम्पायर वॉज फाइटिंग विद बर्मा अफगानिस्तान इजिप्ट. ब्रिटिश एम्पायर जो था वो बहुत सारे अलग अलग कंट्रीज के साथ में फाइट कर रहा था. सो विद दैट वॉर दैट दे वर अंडरस्टैंडिंग द न्यू टेक्नोलॉजीज दैट अदर पार्टीज वर यूजिंग लाइक कि अगर ब्रिटिश एम्पायर इजिप्ट के साथ में वॉर कर रहा है तो इजिप्ट जो है वो वॉर के लिए क्या टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहा है उसका भी नॉलेज उसको हो रहा था. अफगानिस्तान क्या यूज़ कर रहा है उसका भी नॉलेज उसको हो रहा था. तो दे वर गेटिंग इन टच विद अदर एम्पायर्स. सो इन अर्ली 19th सेंचुरी द ब्रिटिशर्स बिगेन टू डेवलप अ न्यू यूनिफॉर्म मिलिट्री कल्चर्स जिसमें सोल्जर्स को अब यूरोपियन स्टाइल से ट्रेनिंग्स दिए जाने लगी थी. अब वो यूरोपियन स्टाइल से जो है मिलिट्री और आर्मी की उनको ट्रेनिंग्स देने लग गए थे. सो इन ट्रेनिंग्स की वजह से जो है आगे जाके सोल्जर्स के फीलिंग्स कैसे कैसे हर्ट हुई वो हम आगे के चैप्टर्स में भी पढ़ेंगे बिकॉज इन रीजन्स की वजह से ही 1857 में जो है ये मेजर रीज़न रहा था जिसमें कि 1857 में फर्स्ट रिवॉल्ट हुआ था ऑफ फ्रीडम ऑफ इंडिया. नाउ मूविंग ऑन टू द कंक्लूजन फॉर दिस चैप्टर
बेसिकली यहाँ पे मैंने दो मैप्स शो करे हैं. द येलो पोर्शन इज शोइंग कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंडर पार्ट है. पहले आप देखेंगे कि बहुत कम पार्ट है एंड सेकेंड मैप में आप देखेंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने बहुत ज़्यादा कंट्रोल इस्टेब्लिश कर लिया है इंडिया के अंदर. सो मूविंग ऑन टू द कंक्लूजन, दिस इज ईस्ट इंडिया कंपनी बिकेम ट्रेडिंग कंपनी टू टेरिटोरियल कॉलोनियल पावर. ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना जो है ट्रेडिंग कंपनी से स्टार्ट किया था जर्नी, बट अब वो टेरिटोरियल पावर में कन्वर्ट हो चुकी थी. प्लस 19th सेंचुरी के स्टार्टिंग में स्टीम इंजन टेक्नोलॉजी जो है वो डेवलप हो गई थी, जिसकी वजह से ब्रिटेन से इंडिया आने का ट्रेवल टाइम जो है वो बहुत कम हो चुका था. और अब ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इंडिया में ट्रेवल कर रहे थे टू रन देयर ट्रेडिंग एंड टू रन देयर बिजनेस और ट्रेडिंग पर्पसेस के लिए वो इंडिया में अब पहले से भी ज़्यादा क्वांटिटीज़ में नंबर्स में आने लग गए थे. Now in this picture that I'm showing here, this picture is showing that slavery trade was going on in the world. So slave trade हो रहा था वो South Africa में बहुत ज़्यादा मात्रा में हो रहा था. अब वो क्या था, slave trade was going on in South Africa from 17th century. ठीक है, so people were captured, chained and sold in the slave markets in this slave trade. So this slavery ended in 1834. मतलब लोग जो poor लोग होते थे उनको ये capture करते थे, पकड़ते थे, उनको बंदी बना लेते थे. They were chained and then they were sold in the slave markets. And जब वो लोग slaves बन गए तो उनसे वो कुछ भी काम करवा सकते थे for their lifetime. And this slavery ended in 1834. A visitor to Cape in 1824, Cape Town में, like Cape में एक जगह है South Africa में, वहाँ पे एक visitor जो है वो 1824 में गए and उन्होंने अपने एक writings के through ये बताया कि उन्होंने वहाँ पे क्या देखा, which was very emotional thing to connect with. That he said that there three children and their mother was sold heartlessly. मतलब वहाँ पे एक lady और उनके तीन बच्चों को बेचा जा रहा था and tears of separation were in eyes of them. और उन बच्चों और माँ के आंखों में जो है अब उनको पता था कि अब उनको बेच दिया जाएगा तो दे विल बी सेपरेटेड फॉर लाइफ टाइम. तो उनकी आंखों में बहुत आंसू थे और एट द पीपल हु वर सेलिंग देम और जो लोग उनको बेच रहे थे दे वर कम्प्लीटली हार्टलेस, उनको कोई उन पर दया नहीं आ रही थी एंड दे वर लाफिंग एट देयर कंडीशन. सो दिस वॉज द स्लेवरी ट्रेड दैट वॉज गोइंग ऑन इन साउथ अफ्रीका ड्यूरिंग 17th सेंचुरी. So by now we have completed the chapter 2 of history of class 8. So I hope कि मैंने आपको इन 3 videos के through जो आपको इस chapter में समझाया आपको अच्छे से समझ में आया होगा. If you understood it completely then give this video a thumbs up. आप मेरे video को like करें, मेरे channel को subscribe करें and इस video को ज़्यादा से ज़्यादा share करें. Now AimAt Shiksha signing off. Thanks for watching.